नमस्कार, मैं हूं प्रशांत और आज हम बात करेंगे एक ऐसे शख्स की, एक ऐसी शख्सियत की जिन्होंने सालों साल हिंदी सिनेमा को तो सही, उसके अलावा जो दर्शक हैं उनको भी अपनी आवाज़ से मंत्रमुग्ध किया है। साथ में उनके जो गाने हैं वो आज भी ज़बान पर टिके हुए हैं और नए गाने ज़बान पर टिकने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि वो ही नहीं जा रहे हैं ज़बान से, तो कैसे टिकेंगे। और ये जो आवाज़ है ये है किशोर दा की। हम सब जानते हैं बहुत सारे उनके फैंस हैं, पुराने ज़माने से लेके और अब तक, और आने वाली जो जनरेशन्स हैं वो भी उनके गाने सुनती हैं। और मैं कहूँगा कि जो छोटे छोटे बच्चे हैं उनको भी किशोर कुमार का नाम पता है। और इसमें जो एक अच्छी बात हो रही है वो ये हो रही है कि अक्सर हम ये कहते हैं कि जो पुराने गाने होते हैं नई जनरेशन उसके टच में नहीं रहती या उनको नहीं पता है, लेकिन शमीर टंडन साहब, साथ में निकिता गांधी और भी सिंगर्स हैं जो मिलकर ये कोशिश कर रहे हैं कि वो जो गाने हैं एक नई शक्ल में, इस तरह से कि जो लोग हैं, जो यंगर जनरेशन है, उनको वो गाने पसंद आए और उन गानों का मजा ले सके। और मेरे ख्याल में जो उससे भी आगे आने वाली जनरेशन है उनके लिए भी वो गाने मौजूद रहेंगे सुनने के लिए। तो पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया ये काम करने के लिए, धन्यवाद। और सबसे पहला सवाल जो आता है, मैं पहले आपको बता दूं, शमीर टंडन साहब म्यूजिक डायरेक्टर हैं, कंपोजर हैं, बहुत सारी फिल्में उन्होंने की हैं। निकिता को आपने सुना होगा बहुत सारी फिल्मों में। तो सबसे पहला सवाल तो यही उठता है कि इसको हम क्या बोलेंगे? हम इसको रिक्रिएशन बोलेंगे, रीमिक्स बोलेंगे, या कोई नया नाम आप लेके आ रहे हैं? देखिए, इसका जो ऑफिशियल नया नाम है वो अंग्रेजी में है रीवाइब, क्योंकि आजकल जितने भी यूथ हैं वो किसी चीज़ से आकर्षित होते हैं जब उनकी वाइब उससे मिल जाती है। लेकिन मैंने उसका एक और नया नाम दिया है, वो है रीयूनियन, क्योंकि वी आर यूनाइटिंग विथ किशोर दा, वी आर रीयूनाइटिंग विथ हिम। क्योंकि ये जो गाने हमने किए हैं उसमें ऐसा नहीं है जैसे पहले हुआ करता था कि कुमार सानू दा या अभिजीत भट्टाचार्य जी जो किशोर दा के गाने गाते थे, they used to sing like Kishore Da. Right. Here all these singers are singing with Kishore Da. जी. So they are reuniting, they are sort of collaborating with him and his voice, जो कि विश्व में पहले कभी नहीं हुआ है। ये more or less first time है। मैं आपको याद दिला देता हूँ, शायद एक गाना हुआ है जिसका नाम था, जो गाना गाया था किशोर कुमार के छोटे बेटे ने, जी, सुमित कुमार ने, बचना ए हसीनो। जी, वही मैं कह रहा हूँ कि more or less सेम ही मेरे ख्याल में जी, more or less मैं कह रहा हूँ एज एन एल्बम, एक मुहिम, एक मूवमेंट, जहाँ 11 गानों का जो गुलदस्ता हमने बनाया है, जो पूरा किशोर कुमार को ही मतलब एज ए सेंट्रल वो रख के बनाया है। राइट। तो ये मैं तो इसको रीयूनियन नाम देता हूँ, बिकॉज इट्स अ रीवाइब ऑफ द वाइब। इट्स समथिंग व्हिच विल वाइब विद द यंगर पीपल, बट इट्स यूनाइटिंग विद द मैन हिमसेल्फ। मौका भी है क्योंकि अभी उनका जो डेथ एनिवर्सरी है वो आ रही है। जी बिल्कुल, 13 तारीख को। तो सबसे पहले तो सवाल यही उठता है कि किशोर कुमार साहब को ही क्यों चूज किया गया? अब किशोर दा को नहीं, उस जमाने के 3 हैं, 3 हमारे अकबर अंतनी हैं, एक रफी साहब है, एक मुकेश साहब हैं और किशोर साहब है। जी देखिए, कहीं ना कहीं तो शुरू करनी थी ये मुहिम। अब हम मुकेश जी के साथ करते तो आप कहते किशोर दा क्यों नहीं किया, मतलब ऐसा है। तीनों के साथ कर लेते। हाँ नहीं, करेंगे। ये एक तरीके का आगाज है, ये एक तरीके की शुरुआत है, क्योंकि ये जो एक्सपेरिमेंट है ये पहले हुआ भी नहीं था पहले। और हमें जब हम कर रहे थे तो ये यकीन था कि या तो लोग उसकी बहुत निंदा करेंगे या लोगों को ये नया कॉन्सेप्ट बहुत ही बढ़िया पसंद आएगा। एंड फॉर्चुनेटली हर इंसान को बहुत ज़्यादा अत्यधिक पसंद आया है, इतनी कि आप कहीं भी कमेंट्स देखें तो कहीं भी देयर इज नॉट एन आयोटा और मॉडिकम ऑफ नेगेटिविटी, इट्स फुल ऑफ पॉजिटिव एनर्जीज, एंड वो शुरू तब हुई जब हमारे म्यूज़िक लेबल, तो छोड़िए किशोर दा के सुपुत्र अमित दा, जो हमारे सीनियर हैं, हमारे बड़े हैं, मेरे अजीज़ मित्र हैं, बड़े भाई समान हैं, उन्होंने भी ब्लेस किया। और ये जितने भी हमारे 13 से 14 सिंगर इसमें जुड़े हैं, दे वर ऑल वेरी एक्साइटेड। So I was soaked in extreme positive energies all throughout the journey. Right. किशोर दा आपके लिए क्या अहमियत बतौर सिंगर रखते हैं? क्योंकि किशोर दा के बारे में था कि वो कहीं से ट्रेंड होके नहीं आए थे, जी, है ना? और जबकि मुझे ऐसा लगता है कि ट्रेंड होके नहीं थे, बट जितनी अच्छी गायकी और अदायगी, गायकी के अलावा जो एक गाने में एक एक्सप्रेशंस होते थे, वो जो एक्सप्रेशंस वो लेके आते थे, मेरे ख्याल में शायद जो सिंगर्स होते हैं वो कई बार टेक्निकलिटी में फंस जाते हैं। एक सेकंड बिफोर ये कहें, मैं कुछ कहना चाहूँगा कि ये मेरा सौभाग्य है कि मैं इस जनरेशन का एकमात्र कंपोज़र हूँ जिसने लता जी, आशा जी के साथ तो काम किया ही है, जगजीत सिंह साहब के साथ काम किया,
पर एक ऐसे शख्स के साथ काम किया जिससे मेरे कुछ सीनियर्स ने भी काम नहीं किया, वो है मन्ना दा। क्या बात है। तो मन्ना डे साहब को मैंने एक छोटी सी फेस्टिवल फिल्म में गवाया था, उसका नाम था उमर। तो जब मैं दादा, उस जमाने में वो 86 ईयर्स के थे जब मैं उनको रिकॉर्ड करने गया, और वो बेंगलोर में रिकॉर्डिंग थी हमारी। तो जब मैं उनके साथ भोजन ग्रहण कर रहा था और बातें गप्पे हो रही थी, तब उन्होंने मुझे एक चीज़ कही विच इज स्टक विद मी, और मैं सबसे कहना चाहूँगा। वो कहते थे कि ठीक है, मन्ना डे सब जानते हैं कि सबसे ज़्यादा तैयार सिंगर क्लासिकल के बेताज बादशाह हैं, और ये जितने भी उनके कंटेम्प्रेरी सीनियर जूनियर, उनसे सबसे ज़्यादा जो गला चलता था वो मन्ना दा। सबसे बेहतरीन सिंगर आप टेक्निकली बोले तो मन्ना दा। तो मन्ना दा ने मुझे वो बात उस वक्त कही थी कि शमीर, यानी वो बड़े अंग्रेज़ों के ज़माने वाली इंग्लिश में मुझसे बात करते थे कि वी आर सिंगिंग अ सॉन्ग, किशोर इज परफॉर्मिंग द सॉन्ग। दैट्स व्हाट आई वाज सेइंग। ये जब मैं सुना, देखिए मुझे कि वो कितनी बढ़िया बात की कि गला चला के गाना गाना तो हर सिंगर करता है, दैट्स हाइजीन, पर उसके ऊपर एक एक्स फैक्टर लाना, उसके ऊपर एक एक्सप्रेशन से सोक इन कर लेना कि ऐसे लगे ही नहीं कि कोई डिफिकल्ट गाना है, वो किशोर दा की। तो दैट ऑल्सो आंसर्स वन ऑफ योर फर्स्ट क्वेश्चन, व्हाई किशोर दा? आई थिंक दिस इज द रीजन, बिकॉज ऑल्सो इज टाइमलेस। नो डाउट अबाउट इट। मेरे लिए माय रिलेशनशिप विद द डिस्कवरी ऑफ किशोर, हाँ जी, कोलकाता का भी कनेक्शन तो है। वो तो वैसे शुरू करें तो बहुत सारे आर्टिस्ट के साथ है, बट मैंने एक्चुअली किशोर दा को अपने पिताजी के थ्रू जाना है, बिकॉज पापा उनके गाने गाते थे स्कूल में, मतलब ऑब्वियसली मैं तब नहीं थी, बट कॉलेज के टाइम से गाए जा रहे, और मैं जब मतलब पैदा हुई तब से मैं उनकी आवाज में सुन रही हूँ किशोर कुमार के गाने। सो आई डिस्कवर्ड किशोर कुमार थ्रू पापा। तो मुझे, एंड देन ऑफ कोर्स खुद से मैं और उनके गाने सुनती रही, और उनका परफॉर्मेंस एज एन एक्टर, एज अ सिंगर, सब कुछ मिला के आई गॉट टू एक्सपीरियंस किशोर दा। तो मेरे लिए एक बहुत यूनिक एक्सपीरियंस रहा है टू फॉल इन लव विद द आर्टिस्ट किशोर दा। एंड जब ये प्रोजेक्ट आया, जब शमीर सर ने बोला कि विल यू वांट टू सिंग इन दिस, आई कुड नॉट बिलीव दैट अब एक अपॉर्चुनिटी आने वाला है जब मैं किशोर दा के साथ गाऊंगी। सो दिस इज रियली लाइक अनबिलीवेबल जो हुआ है। गानों के रेंडिशंस होंगे, एंड मेरे लिए बहुत आइकॉनिक माइलस्टोन कोलैबोरेशन है। एक चीज जो अक्सर जब इस तरह से गाने बनाए जाते हैं तो अक्सर लोग शिकायत करते हैं कि अरे यार वो जो म्यूजिक था वो क्या खराब था, है ना। यहाँ पे हम आवाज़ें ऐड कर रहे हैं, नो डाउट अबाउट इट, बट म्यूजिक भी चेंज होगा, और कहीं ना कहीं जो एक तामा जामा या एक जो चोला होता है गाने का, उसमें कहीं कुछ बटन लगाए जाएंगे, हो सकता है कहीं कुछ खूबसूरत चीज़ें उसमें ऐड की जाए। इसको लेके जैसे आपने कहा, कमेंट्स मैंने बहुत सारे पढ़े, लेकिन उसमें कहीं किसी ने कोई नहीं लिखा, बट आपको डर के अलावा जो इंडस्ट्री या जो ऐसे लोग हैं जो उस जमाने के लोग हैं सुनते थे, किसी ने इस जो आपका ये स्टेप है इसको लेके क्या बोला है? देखिए, जब मैंने ये मुहिम छेड़ने के बारे में सोचा तो ये सवाल से तो मैं खुद ही डरा हुआ था अपने जहन में सहमा हुआ था। तो मेरे गुरु समान पिता हैं कल्याण आनंद जी भाई, तो उनसे मेरी मुलाकात हुई, उन्हें मैंने कुछ सुनाया तो मुस्कुराहट आई और बोले ये तो बड़ा नया प्रयोग है और ये तो करना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने कहा मैं आपके गानों के साथ ऐसा करूं। बोले बहुत अच्छी बात है, क्यों ना, क्योंकि एक चीज़ हम अपने आप को सेल्फ अपॉइंट करते हैं कि हम कोई भी काम करेंगे ज़िंदगी में तो ओरिजिनल की रूह नहीं छेड़ेंगे। और इसमें चूंकि हमने किशोर दा की आवाज़ को बरकरार रखा है तो गाने का जो की होता है, जो हम कहते हैं संगीत में, या BPM यानी कि टेम्पो जो गाने का होता है, वो जरा भी नहीं छेड़ा है, वो एज इज ही निकाला है। और हाँ, हमने नया म्यूजिक पिरोया है, लेकिन कहीं भी वो जो रीमिक्स में ढुकचुक होता है या वो एक ज़माने में झनकार होता था, वो सब नहीं किया है। हम लोगों ने तमीज़ से काम किया है। फिर मैंने एक बार, हमारी जो माँ समान है, जिस आप जानते हैं हमारे रिश्ते मंगेशकर परिवार के साथ हमेशा अच्छे रहे हैं, और आज लता भाई तो अब नहीं है, लेकिन आशा जी के साथ जब मैंने उन्हें बताया तो वो भी मुस्कुराई और वो बड़ी खुश हुई कि वाह क्या बात है, किशोर बहुत खुश होता जी, ये उनका कहना था।
तो मैंने कहा जब ऐसे लोगों से रेटिफिकेशन मिल रहा है तो आई एम श्योर। फिर मैं अनूप जलोटा जी को जब मैंने बताया कि निकिता गांधी, तो बोले अरे इसकी तो लॉटरी निकाल दी तुमने। बोले तुमने तो लॉटरी निकाल दी कि सबको किशोर के साथ गवा दिया। तो मैंने कहीं भी ऐसा नहीं किसी के चेहरे पर, मस्तिष्क पर कहीं भी चिंता के मेघ देखे कि ये क्या कर रहा है यार, ये आदमी क्यों, मतलब क्या खराबी कर रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है जी। तो और फिर अब वो रिलीज करने के बाद भी मैं देख रहा हूँ कि वही सेंटिमेंट बरकरार है। वेरी गुड। किशोरदा के साथ गाना गाना, क्योंकि मैंने बहुत सारी कहानियां सुनी है उस वक्त की, कि क्या होता था, एक गाना होता था, वो गाना फीमेल वॉइस में भी होता था और मेल में भी होता था। तो पहले ऐसा होता कि चलो पहले लता जी गा लेंगी, उसके बाद फिर किशोर गाएंगे, नहीं पहले किशोर को गाने तो फिर हम गाएंगे। ऐसे ऐसी भी कहानियां हुई हैं। आपके लिए क्या डर था जब किशोरदा के साथ गाने की बात हुई, मतलब ये जो नया फॉर्म में हम म्यूजिक सुनने वाले हैं, उनके गाने सुनने वाले हैं? सो आई थिंक मेनली एक्साइटमेंट से शुरू हुआ और फिर इंस्टेंट पैनिक। डर था क्योंकि एक्साइटेड तो थी मैं, बट मैं जब व्हेन इट केम डाउन टू रिकॉर्डिंग तो मैं सोची इतनी एक्साइटेड क्यों हो रही हूँ। अब तो बहुत टेंशन आने लगी कि अब तो गाना तो पड़ेगा उनके साथ। बट एक चीज जिसने बहुत हेल्प किया, विच इज रियली फनी, कि उनकी आवाज सेशन में थी, ऑब्वियसली उनका ही गाना है, उनकी आवाज ऑलरेडी रिकॉर्डेड है, एंड दिस इज समथिंग विच स्पीक्स आई थिंक वॉल्यूम्स अबाउट उनकी आर्टिस्ट्री। उनकी आवाज सुन के मुझे मतलब कॉन्फिडेंस आया। एक्चुअली आई वाज स्कैर्ड टिल द रिकॉर्डिंग, बट जब मैं रिकॉर्ड करने लगी मतलब बिकॉज उनके लीड से मैं अपना वर्स शुरू कर रही हूँ, ये वो, तो सुन के एक्चुअली मैं इतनी एक्साइटेड हो गई, क्योंकि उनकी आवाज में इतनी, स्पेशली इस गाने में, ये जवानी है जुगलबंदी है, अगर मैं कहूँ। जी बिल्कुल, ये जुगलबंदी है। बिल्कुल। और ये जो उनके एक मस्तखोर टाइप का एक फीलिंग है ना उनकी आवाज में, वो खुश कर देता है। एंड आई लव आर्टिस्ट्स हु डू दैट टू अदर आर्टिस्ट्स। कई बार ऐसा भी होता है कि अगर कोई सिंगर गा रहा है, आप भी फॉर एग्जांपल आप कहीं स्टेज पे हैं, कई बार आप इतने जोश में होते हैं कि वो नोट पकड़ जाते हैं जो आपने सोचा भी ना हो। बिल्कुल है ना। और जब आप इस तरह के सिंगर के साथ आप गा रहे हैं तो कई बार आप खुद भी अपने आप को हैरान कर देते हैं। ऐसा हुआ आपके साथ जब आप गा रही थी कि उस रंग में रंगते हुए आप कहीं और पहुंच गए? शायद ऐसा हुआ ही होगा। आई मीन मैंने एक्चुअली इतना एनालाइज नहीं किया योडलिंग में। हाँ, बट मुझे आई थिंक ये चीज, आई लव दिस अबाउट सर्टेन आर्टिस्ट, बिकॉज आई फील कि द ग्रेटेस्ट ऑफ द ग्रेट्स के पास ये एक चीज होता है। एक तरह के आर्टिस्ट होते हैं जो आपको इंटिमिडेट करते हैं जब उनसे मिलते हैं, और एक तरह के आर्टिस्ट होते हैं जो, आई मीन इट्स नॉट लाइक आई मेट किशोरदा, बट मुझे लगता है अगर उनसे मिलती तो और उनके साथ एक्चुअली रिकॉर्ड करती तो उतना ही मजा आता जैसा ऑफ कोर्स और आता, बट जैसा हुआ जब मैं खुद उनकी आवाज सुनते हुए कर रही थी। बिकॉज आई थिंक ही वुड हैव बीन द लैटर, जिसमें वो इतने बड़े आर्टिस्ट के साथ एक ही रूम में रह के साथ में काम करके वो आपको कंफर्टेबल फील कराते हैं और आपको इंटिमिडेट नहीं करते हैं बहुत इंटिमिडेटिंग, पर आपको मेक यू फील लाइक आई फेल्ट दिस जब रहमान सर के साथ मैंने काम किया था शुरुआत में, फर्स्ट टाइम आई मेट हिम, मुझे कभी आई मीन दिमाग में लग रहा था कि ओह माय गॉड आई एम सिटिंग इन अ रूम विद ए आर रहमान, बट कभी उन्होंने मुझे वो महसूस नहीं करवाया कि यू आर सिटिंग विद मी, यू आर रिकॉर्डिंग विद मी, एंड आई एम श्योर किशोरदा वुड हैव बीन समवन लाइक। ये जो बात कह रही हैं इसको मैं इस पे और कहना चाहता हूँ कि अलका याग्निक जी से मेरी एक बार बात हो रही थी, क्योंकि मैं ऐसी 2 सिंगरों से मेरी बात हुई जिन्होंने स्वयं किशोरदा के साथ खड़े होकर गाया, अलका जी और अलीशा चिनाय। राइट। तो अब कविता जी तो खैर बैंगलोर में तो मुलाकात कम होने लगी है कृष्णमूर्ति के साथ, लेकिन अलका जी कह रही थी कि मैंने जितने भी गाए मैं हमेशा उनसे थोड़ा सा दूर इसलिए रहती थी क्योंकि वो हंसाते थे और हंसाने में एनर्जी चली जाती है सिंगर की। शायद ये इस बात की गवाहोंगी कि इतनी कि जब तक आपका लाइन आता है तो आप थक जाते हैं। तो क्योंकि उनके जो भी चुटकुले और एक्सप्रेशंस वगैरह, तो उन्होंने कहा कि हमें कभी ऐसा महसूस ही नहीं हुआ कि हम किशोर कुमार के साथ गा रहे हैं। अलीशा चिनाई भी बोली कि मैं खड़ी थी, और वो तो खैर प्लेबैक सिंगर थी भी नहीं एक तरीके से, वो तो थिएटर करती थी, पॉप करती थी, तो अचानक से इतने बड़े शेखर कपूर की फिल्म काटे नहीं करते, इतना बड़ा गाना है, तो बोली कि मुझे कभी ऐसा महसूस ही नहीं हुआ। ये बात तो छोड़िए, मुझे जावेद अख्तर साहब ने एक बहुत अच्छी बात बोली कि
जब किशोर आते थे स्टूडियो, उनके गाने भी गाए उन्होंने, तो बोले मुझे लगता था ठीक है एक सिंगर आया जैसे सिंगर आता है। बोला अब जब वो चले गए तो लगता था अरे वो सिंगर आया नहीं, वो तो कोई भगवान की एक देन थी जो आई और चली गई। सो आप सबसे ऐसे जितने म्यूजिशियन जो हैं वो बताते हैं कि कभी किसी ने, जैसे उस दिन किशोर सोडा बता रहे थे शायद कि अरे तेरा नाम किशोर मेरा नाम किशोर, यू नो थिंग्स लाइक दैट। सो आई थिंक शी इज राइट दैट some people just have it in them, you know, to just make you feel comfortable. जी, बट मुझे बताइए कि जब आप इस तरह की एक पहल करते हैं तो एक सबसे बड़ा रोड़ा होता है राइट्स का, और आजकल के टाइम में जहाँ राइट्स बहुत बड़ी मुसीबत बन गए हैं कि आप एक शब्द तक नहीं, आप गुनगुना तक नहीं सकते, तो वो आपने जो बाधा थी उसको कैसे पार किया? मैं आपके श्रोतागण को और आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैंने मेरा जो म्यूज़िकल करियर एज एन आर्टिस्ट शुरू किया वो मेरे मिड एज से शुरू किया। ये लोग तो बहुत यंग से उन्होंने एक ही को चीज़ को शुरू किया, बट मैंने MBA किया, कॉस्ट अकाउंटेंसी की, सब कुछ छोड़ के आप? हाँ, मैं एक बहुत बड़ी कंपनी का CEO था, गोल्फ खेलता था, $, में सैलरी आती थी। तो वो मिडवे में छोड़ के मैंने ये सब किया। तो तब तक जो मेरे 15 साल का जो हार्डकोर कॉर्पोरेट एक्सपीरियंस है उसमें मैंने राइट्स का बहुत अध्ययन किया। वाह, पहले से तैयारी कर। हाँ, वो बाय डिफॉल्ट मैंने इतनी पढ़ाई की, मुझे हर तरीके के राइट का लॉयर से ज़्यादा पता है कि किस राइट क्या क्या राइट्स इन्वॉल्व हैं। और इसमें तो और कॉम्प्लिकेटेड है क्योंकि केवल कॉम्पोजिशन एंड लिरिक का जो पब्लिशिंग अंडरलाइंग राइट नहीं है, इसमें तो मास्टर हमने किशोर दा की वॉइस यूज़ कर दी जी। तो उसको कैसे सही ढंग से करना, तो सबसे पहले इस पहल में जैसा आप कह रहे हैं 4 चीज़ों की आवश्यकता थी। एक था राइट्स क्लियरेंस, तो इसीलिए जो मेरे घनिष्ठ मित्र हैं, यूनिवर्सल म्यूज़िक के जो CEO हैं देवराज सन्याल साहब और सानूजीत और गौरव, ये जितने भी वहाँ के लोग हैं, इनके साथ बैठकर हमने पूरे सारे कॉन्ट्रैक्ट्स देखे जो थे कि ये राइट्स पहले बात तो क्लियर है, क्योंकि अगर आपके पास ये नहीं है तो फिर आप इसको मत छेड़िए, क्योंकि दिस इज द स्टार्टिंग पॉइंट। उनके पास थे बिल्कुल मुकम्मल तौर से, इसको कहते हैं 360 डिग्री होलिस्टिक परपेचुअल ग्लोबल राइट्स इंक्लूडिंग एवरीथिंग। तो वो जब सबसे पहले आ गया तो उसके बाद आया एक मॉरल राइट कह लीजिए या एक फीलिंग कह लीजिए कि हमें अमित कुमार साहब की ब्लेसिंग चाहिए, जबकि आवश्यक नहीं है लेकिन हमें चाहिए थी। इसलिए मैंने अमित दादा और मैं बहुत, हमारा पुराना रिश्ता है, पेज 3 में मैंने गवाया था उनसे गाना, मधुर फिल्म में नहीं रख पाया था, लेकिन और भी मैंने उनसे जिंगल्स और भी कुछ गाने गवाए। तो मेरे बड़े भाई समान हैं, तो उन्हें जब मैंने आइडिया बताया तो वो खुश हुए। उन्होंने कहा कि मैंने उनको बोला अगर बाबा जिंदा होते तो क्या लगता हो इस आइडिया के बारे में। बोले वो सबसे खुश होते, क्योंकि मुझे एज अ सन मुझे रोज बोलते थे कि मेरी नकल मत करो, अपने ढंग से गाओ। मैंने इनको भी यही बोला कि भाई मैं किशोर दा की वॉइस दे रहा हूँ तुमको, अब तुम बगल में जो लाइनें मैंने तुम्हें बताई हैं वो तुम अपने ढंग से गाओ जी, इनकी नकल करने का प्रयास मत करो जी। वो करना होता फिर मैं आप लोगों को क्यों बुलाता। फिर तो जितने किशोर वानबी टाइप्स हैं सिंगर बहुत हैं, बंगाल में तो हर घर में होंगे जी। और यहाँ भी बहुत सारे उसमें आते हैं, तो मिल जाते कोई। तीसरा था मैडनेस फॉर किशोर, क्रेजीनेस कि हमें तो ये प्रोजेक्ट करना ही है। तो ये सारी चीज़ों का मिलना जुला के ये प्रोजेक्ट हम कर पाए। टू आंसर योर क्वेश्चन, यस, राइट्स वर फर्स्ट सॉर्टेड एंड ओनली आफ्टर दैट हमने ये काम शुरू किया। अब जब नए सिंगर्स की आवाज आएगी जी, उसके बाद राइट्स किसके होंगे? जो पेरेंट कंपनी है उसी के होंगे, क्योंकि पेरेंट कंपनी ने ही हमें ये प्रोजेक्ट दिया है करने के लिए। तो यूनिवर्सल म्यूजिक के पास ही रहेगा जो नया मास्टर बन रहा है। राइट। तो निकिता, आप कुछ जरा थोड़ा सा बता दें आपने क्या गाया है, जरा कुछ एक थोड़ा सा तो झलक दिखा दें। बिल्कुल, गा के करते हैं हम लोग साथ जी जी। उम्र का कसूर नहीं, आदत है दिल की। वन मोर टाइम, एक और बार। किशोर कुमार। उम्र का कसूर नहीं, आदत है दिल की पुरानी, हर हंसी चेहरे पे लिखता है प्रेम कहानी। ये जवानी
है दीवानी, हा मेरी रानी, रुक जाओ रानी, देख जरा पीछे मुड़ के, हर चली कहाँ ऐसे उड़ के, हे गिली गिली अखा, गिली गिली अखा, गिली गिली अखा, गिले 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 गिले, ये जवानी। ये जो लिरिक्स ऐड किए हैं जी, वो भी आपने अलग से लिखवाए हैं। बिल्कुल जी। तो ये भी मेरे ख्याल में एक मुश्किल काम इसलिए होगा कि वो जो लिरिक्स है वो मीटर भी सेम होना चाहिए और मीनिंग प्लस मीनिंग भी, और उस गाने के अंदर सीमलेसली वीव कर जाए। मैं आपको एक उदाहरण देना चाहता हूँ। इंस्टाग्राम पे बहुत फेमस हैं दो बच्चियां और सिंगर हैं, उनका नाम है नंदी सिस्टर्स। तो उनके कुछ बहुत सारे मिलियंस में फॉलोअर्स हैं, तो वो उन्होंने भी गाया है हमारे इस प्रोजेक्ट में। तो उनके लिए जो मैंने गाना बनाया आपको सुनाता हूँ मैं, तो है सागर जैसी आंखों वाली, ये तो बता तेरा नाम है क्या, झूठी क्यों तारीफ करे, तेरा बस काम है ये क्या, शायर जैसी बातों वाले, रांझा तेरा नाम है क्या, अरे ये तो बता तेरा नाम है क्या। तो इस तरीके से लिरिकली मीनिंगफुल चीजें। वो वाला गाना याद आ गया, मेरा क्या नाम है दिलताना, करेक्ट। अब जैसे इन्होंने भी जो गाया उसमें पहली लाइन हम लोगों ने बनाई जी, और फिर ओरिजिनल पे लैंड किए हम लोग। जी जी। तो एक और चीज आप दोनों से सवाल है मेरा ये कि अक्सर लोग ये कहते हैं कि जब रीमिक्स आए और रीमिक्स के बाद अगर ये भी हम इन गानों की भी बात करें जिनको हम रीयूनियन बोल रहे हैं, तो उसके बाद जो जनरेशन है वो इन गानों को नो डाउट किशोर दा के नाम से याद रखेगी, म्यूजिक डायरेक्टर वो किसके नाम से याद रखेगी? क्या वो ये याद रखेगी कि अकेले किशोर दा ने गाया था या किशोर दा के साथ निकिता ने गाया था? तो जो आइडेंटिटी का जो मसला है उसके बारे में क्या बोले? नहीं, आई थिंक जैसे हुआ करता था कि किशोर कुमार, आशा भोसले, मोहम्मद रफ़ी, लता मंगेशकर, देन लेटर ऑन इट बिकेम कुमार शानू, अलका याग्निक, उदित नारायण, अनुराधा पौडवाल, सोनू निगम, श्रेया घोषाल। वैसे किशोर कुमार निकिता गांधी, किशोर कुमार नीति मोहन, किशोर कुमार हर्षदीप कौर, यू नो आई म्यूजिक डायरेक्टर कल्याण जी, आनंद जी, शमी टंडन। हाँ, देखिए क्या है कि कोलैबोरेशन बहुत ज़्यादा हमारे इंडस्ट्री में नहीं हुआ जी, पर मैं इस चीज़ का गर्व करता हूं कि ये लेजिटिमेट कोलैबोरेशन है। तो उसमें अगर दो कंपोजर्स, दो लिरिक राइटर्स का नाम साथ में जुड़े कि यार ये दो लोगों ने, बट वो आएगा ऐसे ऑलरेडी है, हमने इसी तरह से आएगा। हाँ, हमने ओरिजिनल कंपोजर का नाम दिया है आर.डी. बर्मन, कॉमा शमील टंडन, आनंद बख्शी, कॉमा निकेत पांडे, जिसने भी लिखा है लिरिक्स। ऐसे ही आप जहाँ भी हमारे देखें स्ट्रीमिंग सर्विसेज जो स्पॉटिफाई, गाना, सावन या यूट्यूब, हमने ऐसे ही किया है। ओके ओके। और सिंगर में जैसे उन्होंने कहा किशोर कुमार, नंदी सिस्टर्स, किशोर कुमार, शलमली गोलगड़े, ऐसा। जी, आप कुछ बोलिए। इसके बारे में मैं क्या बोलूं? मैं तो इस बात पे खुश हूँ कि मैं किशोर दा के साथ क्रेडिट्स शेयर कर पा रही हूँ। आई नेवर थॉट, मतलब मैं सोच ही नहीं थी कि मैं सिंगर बनूंगी। ये भी हो रहा है, मतलब एवरी डे आई वेक अप बीइंग सरप्राइज्ड बाय कि ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। एंड आई थिंक बस फीलिंग ग्रेटफुल एंड इस चीज़ को ऑनर करना और हम्बल रहना और ग्रेटफुल रहना, दैट इज द ओनली वे फॉरवर्ड। चलिए, बहुत अच्छी बात है कि ये गाने हम एक नए रूप, नए अंदाज में सुन सकेंगे। लेकिन जाते जाते मैं एक चीज़ आपसे पूछूंगा कि कौन सा ऐसा गाना है जो आपको लगता है कि ये गाना गाना चाहिए लेकिन ये बहुत मुश्किल होगा, बहुत चैलेंजिंग है किशोर दा का, और आपके लिए कौन सा लगता है बतौर म्यूजिक डायरेक्टर भी और बतौर सिंगर भी, अगर आप पूछे कि ये गाना बहुत टफ है किशोर दा का, जितने भी आपने गाने आज तक सुने? जैसे ये कह रही थी आज सवेरे मुझे कि पग घुंघरू बांधे मेरा नाच, आई थिंक वो एक बहुत ही डिफिकल्ट सॉन्ग है। क्यों? बहुत कुछ हो रहा है इसका। हाँ, एक तो नीचे से ऊपर जा रहा है गाना और बहुत गला चल रहा है और टेम्पो बहुत फास्ट है और टुवर्ड्स द एंड तो बहुत ही बज़र्क हो जाते हैं गायकी में। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है इट्स नॉट अ सिंपल सॉन्ग। कहीं तो मैंने पढ़ा या सुना था कि बप्पी दा और किशोर दा ने काफ़ी 3-4 हफ्ते रिहर्सल खुद भी किया था।
तो उन्होंने अगर बच्चन साहब ने भी किया था। हाँ बच्चन साहब जी ने जी, भी किया अगर 3-4 हफ्ते उन्होंने किया तो हम लोग तो शायद 3-4 महीने 3-4 साल लेंगे उसको घोल कर पीने में। Right. So I think yeah, it's a very difficult one. Even from a composition standpoint, Bapida has done a fantastic job. चलिए जाते जाते एक चीज और पूछ ही लेता हूँ कि यूनिवर्सल से ये आ रहा है, बट इंडस्ट्री ने किस तरह का इसके प्रति प्रतिक्रिया दिखाई है, प्यार दिखाया है? क्योंकि बहुत सारे जो ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जो म्यूजिक को प्रमोट करते हैं, उनका किस तरह का रवैया? देखिए यही बहुत खूबसूरती है कि इसमें कहीं भी वो प्रेशर नहीं है जो आजकल होने लगा है, जो कमर्शियल प्रेशर है जी, कि जैसे गाना 2 मिनट का ही बनाओ, उतना ही अटेंशन स्पैन है आजकल। Right. या कोई बोले अरे अंतरे हटा दो, अरे हुक लाइन जल्दी खोलो, ये सब तरीके के प्रेशर नहीं है। इसलिए मैं उनके बड़प्पन पे गर्व करता हूँ म्यूजिक कंपनी। तो आपने पूरे गाने रखे हैं? जी बिल्कुल, आप अगर स्ट्रीमिंग सर्विस पे जाएं, देखिए यूट्यूब पे तो खैर 2-2.5 मिनट का होगा, लेकिन जब आप पूरा, जैसे नीति का भी गाना है तो उसमें वो पूरा 4-4.25 मिनट के 2 अंतरे हैं, एक अंतरा तो आप भी जो ऐड कर रहे हैं उससे भी तो बड़ा हो जाएगा। जी जी बिल्कुल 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 बिल्कुल। राइट। तो 4-4.25 मिनट के गाने हैं जैसे अपने हमेशा हुआ करते थे। राइट। तो हमेशा ये सीखा है ना कि अगर कोई चीज़ आप प्योर हार्ट और प्योर इंटेंट से करेंगे तो कहीं ना कहीं वो प्योरली एक्सेप्ट होगी। नो डाउट। तो वो जो म्यूजिक और एसोसिएटेड इंडस्ट्री हैं इंक्लूडिंग मीडिया हैज टेकन इट वेरी वेल। किसी ने ये नहीं कहा कि नहीं आप एक काम करिए, सारे 14 आर्टिस्ट लेकर आइए और कुछ ऐसे लेकर आइए जिनका इंस्टाग्राम पे बहुत ज़्यादा फॉलोइंग हो, फिर हम ऐसा कुछ नहीं है। लाइव परफॉर्म करने का भी सोच रहे हैं आप लोग? जी, मैंने आई डू अ वर्ल्ड टूर ऑन एक और बार किशोर कुमार। मैं 200 शो करना चाहता हूँ ऑल ओवर द वर्ल्ड, और उसमें एक अलग ढंग से जहाँ पर किशोर कुमार की आवाज़ को जीवित रखे, ताकि इट विल बी एन एक्सपीरियंस विच द व्यूअर हैज़ नेवर सीन। और हमारी निकिता जी उसमें साथ में गाएंगी और अपनी हाई एनर्जी का प्रदर्शन करेंगी, एंड सो दैट इट जस्ट बिकम्स अ कंप्लीट एंटरटेनमेंट पैकेज। वेरी थैंक यू सो मच। थैंक यू और शुभकामनाएं धन्यवाद आपके लाइव शोज के लिए भी और इस पहल के लिए भी। थैंक यू बहुत सो बहुत मच। धन्यवाद। थैंक यू।